So, hello and good morning, students. Today in this chapter, in respiration in organisms, we will study about sneezing, yawning, and smoking. Okay, these all are the parts of respiration. Okay, respiratory systems in organisms. Sneezing मतलब छींकना, yawning मतलब जमाए लेना, smoking मतलब धूम्रपान करना. Okay, so you all are familiar with these three words. ओके, ये तीनों वर्ड से आप अच्छी खासी अच्छी भली बातें आप इससे फैमिलियर हो. ओके, स्नीजिंग मतलब छींकना होता है. तो छींकना छींके क्यों आती है? ओके, तो जैसे हम रिस्पायर करते हैं, जैसे कि हम लोग इनटेक करते हैं ऑक्सीजन, ठीक है, तो वो ऑक्सीजन ही सिर्फ इनटेक नहीं करते हैं. हम लोग जितने भी हमारे दिस इज द मिक्सचर ऑफ व्हाट, मिक्सचर ऑफ एयर, ठीक है, ये हम लोग इनटेक करते हैं. इस मिक्सचर्स में कार्बन डाइऑक्साइड्स के भी कुछ परसेंटेज होते हैं जो मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया है आपसे. ठीक है, इसके अलावा क्या क्या होता है? ठीक है, तो उस एयर में क्या क्या होता है? कार्ब ऑक्सीजन तो होता ही है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है, प्लस डस्ट होता है, ठीक है, पॉलन होता है. ये सारे चीज़ क्या होता है? हम लोग इंटेक करते हैं. ओके, तो ये सारे चीज़ इंटेक तो हम लोग करते हैं, मतलब ऑक्सीजन में हम लोग इनसाइड शरीर में क्या करते हैं? इनहेल करते हैं. इस ऑक्सीजन के साथ साथ क्या क्या आता है? कार्बन डाइऑक्साइड, डस्ट और पॉलन भी आ जाता है हमारे नाक में. ठीक है, तो ये क्या होता है? इसमें एक्चुअली होता क्या है कि ये अगर डस्ट और पॉलन क्या होता है कि इरिटेट करता है हमारे नोज़ को. ठीक है, तो हमारे नोज़ में क्या होता है कि हमारे नेसल्स कैविटी में एक छोटे छोटे हेयर होते हैं. ठीक है, छोटे छोटे हेयर का क्या काम है कि ये क्या करते हैं? एयर को क्या करते हैं? ये फिल्टर करते हैं. ओके, और प्योर ऑक्सीजन जो है लंग्स तक पहुंचाते हैं. ठीक है, तो एयर को फिल्टर करते हैं. जितने भी डस्ट और पॉलेंस, डस्ट पार्टिकल्स और पॉलेंस जो होते हैं इनटेक एयर के साथ, वो क्या करते हैं? ये नोज़ के हेयर में जो है फंस जाते हैं. ठीक है, और उस तब हम ये छींक के थ्रू यानी कि स्नीजिंग के थ्रू वो सारे डस्ट को बाहर निकाल देते हैं. इसलिए हमें स्नीजिंग होती है. ओके, तो इसमें आप लोग क्या लिखोगे? व्हेन वी इनहेल्ड एयर, ओके, व्हेन वी इनहेल्ड ऑक्सीजन, ओके, देन the dust particles included in oxygens also came inside the nasal cavity. Okay, and there are small tiny hairs present in nose. Okay, which filters the dust part, which filters the inhaled air. Okay, which filters the inhaled air and separate dust particles from the pure oxygen. Okay, and this pure oxygen passes through the lungs. Okay, and we sneezes to throw out all the dust particles which was inhaled by oxygen. ओके, कहने का मतलब क्या है कि हम लोग ये जो नोज में जो नसल कैविटी में जो होता है स्मॉल हेयर, ठीक है, वो स्मॉल हेयर क्या करता है कि डस्ट पार्टिकल्स को क्या करता है? प्योर ऑक्सीजन के साथ सेपरेट कर देता है. ठीक है, तो प्योर ऑक्सीजन क्या होता है? लंग्स में पास हो जाता है और डस्ट पार्टिकल स्नीजिंग के थ्रू बाहर निकल जाता है. ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा? टाइनी हेयर्स प्रेजेंट इन nasal cavity, या नोज लिख सकते हैं, nasal पैसेज लिख सकते हैं, ठीक है, कुछ भी लिख सकते हैं आप. ओके, सेपरेट या फिल्टर लिख दो ज़्यादा बेटर रहेगा. फिल्टर इनहेल्ड ऑक्सीजन फ्रॉम डस्ट particles. Okay, and passes that pure oxygen to the lungs. Okay,
to the lungs and throw out the dust particle through sneezing. ठीक है। अब क्वेश्चन आ सकता है व्हाई स्नीजिंग अकर्स, स्नीजिंग होता क्यों है। तो हम लोग स्नीजिंग अकर्स क्यों होगा कि sneezing occurs when we inhaled oxygens, okay, including dust particles that traps into the nose hair, okay, that trapped into the nose hairs, that's why sneezing occurs, okay। जब हम लोग डस्ट पार्टिकल्स के साथ क्या करते हैं, जब हम लोग ऑक्सीजन के साथ डस्ट पार्टिकल्स भी इनहेल कर लेते हैं तब क्या होता है कि नोज का जो हेयर है वो क्या होता है, डस्ट पार्टिकल्स को ट्रैप कर लेता है, ठीक है, इसलिए हमें स्नीजिंग होती है, ओके। नेक्स्ट है आपका यॉनिंग। यॉनिंग मतलब जम्हाई लेना, ओके। जनरली आप लोग यॉनिंग के बारे में जानते ही होंगे, जम्हाई लेना, ठीक है। ये जनरली कब होता है, जब आदमी थका हुआ होता है, ओके, या जब आदमी स्लीपी फील करता है, ओके, तब ये यॉनिंग होता है, जम्हाई लेता है, यानी उबासी कहते हैं इसको हिंदी में, जम्हाई लेना या उबासी लेना, ठीक है। तो इसमें जनरली होता क्या है कि इसमें बॉडी में हमारे इंटरनल बॉडी में ऑक्सीजन का जो है क्वांटिटी सफिशिएंट नहीं होता है, इनसफिशिएंट होता है, दैट्स व्हाई क्या होता है, यॉनिंग होता है, ठीक है, इसलिए जम्हाई लिया जाता है। क्यों, क्योंकि ऑक्सीजन का जो इसमें क्वांटिटी कम हो जाती है, इसीलिए हम लोग जम्हाई लेते हैं, उबासी लेते हैं, ताकि ऑक्सीजन फिर से फिल हो जाए इसमें, ओके। तो इसमें आप लिख सकते हैं, इसमें आपके बुक्स में भी दिया है, इट इज़ काउज बाय इनसफिशिएंट ऑक्सीजन इन द बॉडी, ठीक है। तो जनरली ये क्यों काउज होता है, जब हमारे बॉडी में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, ऑक्सीजन मतलब कि कम महसूस होता है, तब क्या होता है कि हम लोग जम्हाई लेकर क्या होता है ऑक्सीजन को इनहेल करते हैं, ओके। तो इट अकर्स जनरली when insufficient of oxygen in the present in the body, ठीक है। तो यॉनिंग जब जब होता है, कब कब होता है, तो यॉनिंग जब हमें थकान होती है तब यॉनिंग होता है। इसके बावजूद इसके बाद जब हम स्लीपी फील करते हैं तब यॉनिंग होता है, ओके। यानी कि स्लीपी फील करना और थकान होना, इसी दो प्रोसेस में क्या होता है, यॉनिंग होता है, ओके। नेक्स्ट है आपका स्मोकिंग। स्मोकिंग तो स्मोकिंग तो बहुत ही सिंपल है। स्मोकिंग क्या होता है कि कोई भी चीज़ अगर हम धूम्रपान करते हैं, सिगरेट, बीड़ी या कुछ भी ऐसा स्मोक हम लोग करते हैं, ठीक है, तो स्मोक इज़ द बिग इनेमी ऑफ आवर लंग्स, ठीक है। तो स्मोक कैन डैमेज आवर लंग्स, ओके। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो, स्मोक कैन डैमेज आवर लंग्स, ओके। It causes many diseases related to respiration, ओके। तो रिस्पायरेशन से रिलेटेड बहुत सारे डिजीज काउज कर सकता है ये स्मोकिंग, ठीक है। क्योंकि क्या करता है, स्मोकिंग से क्या होता है कि ब्लड का ये जो ऑक्सीजन का सप्लाई जो होता है हमारे लंग्स में, वो ब्लॉक हो जाता है, ठीक है। तो वो जब ब्लॉक हो जाता है तो प्रॉपर ऑक्सीजन सप्लाई नहीं हो पाता है हमारे लंग्स में, इसीलिए क्या होता है, इसीलिए ये जो है स्मोक जो है मतलब कि लंग्स का बहुत बड़ा इनेमी होता है, ठीक है। तो इससे क्या क्या हानि हो सकती है, ओके। तो इससे क्या क्या हानि हो सकती है,
मैं बता रहा हूँ अभी, ठीक है, प्लीज पॉज द वीडियो एंड नोट डाउन। सो दिस इज द बैड इफेक्ट्स ऑफ स्मोकिंग। ओके, तो बैड इफेक्ट्स ऑफ स्मोकिंग में यहाँ पे फर्स्ट है, स्मोकिंग कैन काउज लंग कैंसर। ओके, तो स्मोकिंग से लंग कैंसर हो सकता है, ये तो पता ही है। जब प्रॉपरली ब्लॉकेज हो जाएगा हमारे विंड पाइप, ठीक है, स्मोक के थ्रू जो कि ऑक्सीजन पहुंचाता है लंग्स तक, ठीक है, वो अगर ब्लॉकेज हो जाएगा स्मोकिंग से तो क्या होता है, लंग कैंसर हो सकता है। ठीक है, स्मोकिंग काउजेज हार्ट डिजीज भी इससे हो सकता है। ठीक है, स्मोकिंग काउजेज डिफिकल्ट इन ब्रीथिंग। ठीक है, तो बहुत सारे नाम जो आपने सुना होगा, ब्रोंकाइटिस सुना होगा, अस्थमा सुना होगा, दिस ऑल आर व्हाट ब्रीथिंग, ये क्या करते हैं, ये सारे डिजीज जो है मतलब कि ब्रीथिंग करने में, ब्रीथिंग प्रोसेस में क्या होता है, ये डिफिकल्ट करते हैं, डिफिकल्टीज करते हैं। ठीक है, स्मोकिंग किलिंग मैनी पीपल्स डे बाय डे। स्मोकिंग क्या होता है, स्मोक से बहुत सारे लोग दिन पर दिन मरते जा रहे हैं। ठीक है, आप लोग टीवी पे भी ऐड देखते होंगे, ठीक है, पेपर में भी ऐड देखते होंगे। ओके, तो ये सारे एड्स क्या करते हैं, आदमी को जागरूक बनाने के लिए की जाती है। ठीक है, ताकि लोग इससे जागरूक हो, स्मोकिंग ना करें। ठीक है, तो ये सारे आपके बैड इफेक्ट्स हैं। इसमें और भी आप इंक्लूड कर सकते हो, अगर आपके मन में और भी कुछ है तो बहुत सारी चीज़ इंक्लूड कर सकते हो, बिकॉज देयर आर मैनी बैड इफेक्ट्स, मैनी बैड इफेक्ट्स काजेज बाय स्मोकिंग। ठीक है, तो आप लोग इसमें और भी कुछ इंक्लूड कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट टॉपिक्स हम लोग चलेंगे, दैट इज ब्रीथिंग्स ऑफ डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स। ठीक है, तो डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स जैसे कि अर्थवॉर्म्स पढ़ेंगे, फ्रॉग्स का पढ़ेंगे, आपको मॉस्किटोस पढ़ेंगे, कॉकरोच का पढ़ेंगे, ठीक है, फिश का पढ़ेंगे। तो ये सब हम लोग वन बाय वन डिस्कस करेंगे। प्लीज़ पॉज द वीडियो एंड नोट डाउन।